Yes, students, in this chapter, first of all, this is a story of a defeated country, that is Germany. First World War, time period 1940 to 1918. Different countries participated in a group in the form of World War. And in the World War One, Britain, France, Russia, and USA on one side, and Germany, Austria, Hungary, and Turkey. These countries were on another side. And out of these countries, Germany was a defeated country. Before First World War or 1914, you can say, there was a monarchy system in Germany. And at that time, Kaiser William was the king. Yeah? And when Germany was defeated in the First World War, then the king of the Germany, Kaiser William, fled from the country. He left the country. Okay, country chhod di usne. And at that time, after the war, after the defeating in the war, in Germany, many small political parties were formed. And these political parties, they tried to form the government. And elections were conducted in the country. Voting rights were given to the people. And in these situation, you can say new democratic form of government was elected. That was known as Weimar Republic. Weimar Republic government. Why this name was given Weimar? Weimar was a place in the Germany. And why Republic? Republic का मतलब क्या होता है? Republic means when the head of the country is elected by the people, ठीक है? For temporary time period. जैसे हमारी country India republic है. क्यों हम India को republic कहते हैं? Because the president of our country that is elected and its term is temporary, permanent नहीं, ठीक है? यानी कि 5 years के बाद change हो जाते हैं. तो इसलिए इसको क्या बोलते हैं? Republic. So newly formed government in Germany that was known as Weimar Republic. ठीक है? अब ये जो नई government बनी, no doubt it was democratic. ये democratic थी. Why it was democratic? Because elections were conducted. People of Germany voted for this government, and many small parties were there. You can say coalition government. Coalition government क्या होता है? When not a single party gets clear cut majority, then so many political parties join hands to form the government, and this is known as coalition government. Mili juli sarkar jisko bolte hain. ठीक है? Same in Weimar Republic, many small parties were there, and after winning the elections, many political parties join hands to form the government, and this newly formed government was known as Weimar Republic. तो जर्मनी की पार्लियामेंट का नाम क्या था? नेम ऑफ द पार्लियामेंट राइक्सटैग. जैसे हमारी कंट्री की पार्लियामेंट लोकसभा राज्यसभा, तो जर्मनी की पार्लियामेंट का नाम क्या था? राइक्सटैग. ठीक है? तो गवर्नमेंट का नाम वाइमर रिपब्लिक, पार्लियामेंट का नाम राइक्सटैग. फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट क्या थी? डेमोक्रेटिक. और गवर्नमेंट कौन सी थी? कोलिजन गवर्नमेंट. ठीक है? अब नाउ वी विल डिस्कस अबाउट द प्रॉब्लम्स. अब प्रॉब्लम्स कैसे? जब एक कंट्री वर्ल्ड वॉर में हार जाती है, ठीक है, नंबर टू, सेकंड, एक तो वो हारी हुई कंट्री थी, ऊपर से गवर्नमेंट भी बिल्कुल नहीं थी, और थर्ड नंबर क्या था? पहले मोनार्की सिस्टम था, अब डेमोक्रेटिक सिस्टम है. तो कंट्री में गवर्नमेंट को बोथ दे हैड टू फेस इंटरनल एज वेल एज एक्सटर्नल प्रॉब्लम्स. वाइमर रिपब्लिक, न्यूली फॉर्म गवर्नमेंट, दे हैड टू फेस बोथ इंटरनल एंड एक्सटर्नल प्रॉब्लम्स. उनको इंटरनल प्रॉब्लम्स भी फेस करनी पड़ी, एक्सटर्नल प्रॉब्लम्स भी फेस करनी पड़ी. हम इसको अलग अलग नहीं करेंगे, हम इनको कंबाइन करेंगे कि विच वर द प्रॉब्लम्स फेस्ड बाय द वाइमर रिपब्लिक आफ्टर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर. ठीक है? बोथ इंटरनल एंड एक्सटर्नल. अब इसको हमने इकट्ठा ही करना है कि इंटरनल और एक्सटर्नल पॉलिसीज जो है इनकी क्या थी, कैसे इनको प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ी, कैसे इनकी अपनी ही कंट्री के लोगों ने इनको वेलकम नहीं किया, क्या रीजन था. उसके लिए सबसे पहले हम क्या पढ़ते हैं? नंबर वन, पीस, ट्रीटी ऑफ वर्साय. पीस ट्रीटी ऑफ वर्साय क्या थी? पीस ट्रीटी
तो जितने भी टॉपिक्स हैं ये आपने अलग अलग से भी करने हैं, ये कंबाइन आपका क्वेश्चन है, सारे पॉइंट जो हैं अलग अलग भी आपने क्वेश्चंस की फॉर्म में लर्न करने। तो वी विल डू इन डिटेल, व्हाट वाज दिस पीस ट्रीटी, पीस मींस वॉर बंद करने के बाद इंटरनेशनल लेवल के ऊपर कंट्रीज के बीच में आपस में कोऑर्डिनेशन मेंटेन करने के लिए। ट्रीटी का मतलब क्या होता है, एग्रीमेंट, काइंड ऑफ एग्रीमेंट, कॉन्ट्रैक्ट। वर्साय, इट वॉज अ पैलेस ऑफ फ्रांस, आपको याद होगा फ्रेंच रेवोल्यूशन में हमने किया था, पैलेस ऑफ वर्साय किंग लुई 16 का लिविंग प्लेस था, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हम बात कर रहे हैं जर्मनी की, तो हमने पढ़ना है पीस ट्रीटी ऑफ वर्साय। व्हाई वी आर डूइंग दिस, बिकॉज आफ्टर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर विनर कंट्रीज ब्रिटेन, रशिया, ठीक है, जो ब्रिटेन कंट्रीज थी, फ्रांस, ऑल दीज कंट्रीज इन्वाइटेड डेलीगेट्स फ्रॉम द डिफरेंट कंट्रीज। इन सभी कंट्रीज ने, विनर कंट्रीज ने जो डिफीटेड कंट्रीज थी उनके डेलीगेट्स को बुलाया, ठीक है। एक पीस ट्रीटी का मतलब क्या होता है, वॉर को बंद करने के बाद जो प्रोटोकॉल होता है, प्रोटोकॉल का मतलब कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करना पड़ता है, ठीक है। और ऐसे में विनर कंट्रीज का मेन मोटिव क्या था, जो डिफीटेड कंट्रीज हैं उनको डीमिलिट्राइज करना। डीमिलिट्राइज करना मतलब कि नंबर ऑफ सोल्जर्स या उनके जो वेपन्स हैं या उनके रिसोर्सेज के ऊपर कंट्रोल करना, उनको काइंड ऑफ उनकी जो एरियाज हैं, उन कंट्रीज की जो कॉलोनीज हैं उनको कंट्रोल करना, ठीक है। तो इसीलिए कुछ कंट्रीज के डेलीगेट्स को, इंक्लूडिंग जर्मनी, ठीक है, इनके डेलीगेट्स को बुलाया गया पैलेस ऑफ वर्साय। दिस ट्रीटी वॉज हार्श, हार्श का मतलब रूल्स एंड रेगुलेशंस वर वेरी टफ, कंडीशंस क्लॉजेस जो थे दीज वर वेरी टफ। ह्यूमिलिएटिंग का मतलब इंसल्टिंग, इंसल्टिंग का मतलब इसमें जो भी क्लॉजेस थे उन सभी क्लॉजेस के ऊपर डेलीगेट्स जो थे वाइमर रिपब्लिक के कुछ रिप्रेजेंटेटिव्स जो अपनी कंट्री को रिप्रेजेंटेट करने के लिए वहां पे गए थे उनको साइन करना पड़ा। एंड इसमें कौन कौन से क्लॉजेस थे, जर्मनी लॉस्ट इट्स ओवरसीज कॉलोनीज। ओवरसीज कॉलोनीज का मतलब क्या होता है, जर्मनी जैसे ब्रिटेन की कॉलोनी, इंडिया वॉज द कॉलोनी ऑफ द ब्रिटेन एट दैट टाइम, जर्मनी ऑल्सो कंट्रोल मेनी एरियाज, ठीक है, कोस्टल एरियाज, जो जर्मनी के बॉर्डर एरियाज जो थे, जर्मनी ने बहुत से एरियाज को कंट्रोल किया हुआ था। ओवरसीज कॉलोनी, कॉलोनी यहाँ का मतलब क्या है कि जर्मनी ने बहुत से एरियाज को कंट्रोल कैप्चर किया था, तो जर्मनी को वो सारी ओवरसीज कॉलोनीज जो हैं वो विनर कंट्रीज को देनी पड़ी, नंबर वन। नंबर टू, टेरिटरीज की बात करें, एरिया, लैंड एरिया, कितना लैंड एरिया जो है विनर कंट्रीज ने इनसे लिया, 13% टेरिटरीज, 13% टेरिटरीज लैंड एरिया, जर्मनी का 13% लैंड एरिया जो था दैट वॉज टेकन बाय द विनर कंट्रीज, क्लियर। देन इसके बाद 75% आयरन माइंस, किसी कंट्री के नेचुरल रिसोर्सेज सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं माइंस, आयरन माइंस, कोल माइंस, तो पूरी जर्मनी की 75% आयरन माइंस कैप्चर कर ली विनर कंट्रीज। देन इसके अलावा कोल एरियाज, 26% कोल एरियाज वर टेकन अवे, 26% कोल एरियाज, कोल माइंस वर टेकन बाय द विनर कंट्रीज फ्रॉम द डिफीटेड कंट्रीज, ठीक है। नेक्स्ट, फिर अलाइड पावर्स, अलाइड पावर्स कौन सी, ब्रिटेन, फ्रांस, रशिया, दीज कंट्रीज डीमिलिटराइज जर्मन आर्मी। जर्मन आर्मी को डीमिलिटराइज करना मतलब नंबर ऑफ सोल्जर्स रिड्यूस करने के लिए कहा गया उनको, ठीक है, वेपन्स या जो भी उनके पास मिलिट्री स्टॉक था, ठीक है, उसमें से कुछ परसेंट जो विनर कंट्रीज ने ले लिया, ताकि जर्मनी इन फ्यूचर कभी भी इन विनर कंट्रीज के आगे फिर से वॉर जो है वो ना कर पाए। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, आपने पढ़ा है कि फिर से हिटलर ने सेकेंड वर्ल्ड वॉर की स्टार्टिंग की, तो आप यही हमने स्टोरी पढ़नी है कि हाउ हिटलर ही कैपेबल, ही वॉज कैपेबल, और हाउ ही मेंटेन हिज कंट्री दैट इन सेकेंड वर्ल्ड वॉर ही स्टार्टेड द सेकेंड वर्ल्ड वॉर, ठीक है, एंड अटैक ऑन पोलैंड, ठीक है। देन 6 बिलियन कॉम्पनसेशन वॉज इम्पोज, 6 बिलियन कंपनसेशन। यहां पे कंपनसेशन वर्ड का मतलब क्या है, यानी कि वॉर का जितना भी खर्चा हुआ उसका कुछ परसेंट जो है वो जर्मनी पे करेगा विनर कंट्रीज को, चाहे वो विनर कंट्रीज का भी जो खर्चा हुआ, 6 बिलियन कंपनसेशन। तो दैट वाज रॉन्ग, क्योंकि जब वर्ल्ड वॉर होती है तो दोनों ही कंट्रीज जो है, ठीक है, आपस में एक दूसरे के ऊपर अटैक करती, लेकिन विनर कंट्रीज का जो लॉस हुआ उसकी कुछ परसेंटेज जो है वो जर्मनी को बियर करनी पड़ेगी। एंड ये कितनी लगाई गई, 6 बिलियन कॉम्पनसेशन। एक तो वैसी कंट्री हार गई थी, ऊपर से उनके रिसोर्सेज ले लिए और ऊपर से उनको कंपनसेशन देना पड़ा।
ठीक है। इसके अलावा जर्मनी के कुछ इंपॉर्टेंट एरियाज, राइनलैंड वॉज टेकन बैक, टेकन अवे, राइनलैंड वॉज टेकन फ्रॉम द जर्मनी, ये भी एक इंपॉर्टेंट एरिया था, यानी कि जर्मनी का इंपॉर्टेंट एरिया राइनलैंड जो है इनर कंट्रीज ने कैप्चर कर लिया, उसको कंट्रोल कर लिया। देन जर्मनी के ऊपर क्या लगा दिया गया, वॉर गिल्ट क्लॉज। वॉर गिल्ट क्लॉज का मतलब क्या होता है, गिल्ट यानी कि पूरी वॉर का जो गिल्ट है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो जर्मनी और लूजर कंट्रीज के ऊपर डाल दें, ठीक है। गिल्ट क्लॉज, क्लॉज का मतलब, क्लॉज मीन्स लाइन्स, ठीक है, डिफरेंट लाइन्स, डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स, और उसमें एक पॉइंट था कि जर्मनी जो है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है पूरी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, ठीक है। तो अब ये देखा जाए तो ये जो पीस ट्रीटी थी इसके ऊपर जर्मनी के डेलीगेट्स यानी कि वाइमर रिपब्लिक के रिप्रेजेंटेटिव्स को जबरदस्ती साइन करने के लिए बोला गया, उनको हर कंडीशंस जो है उनको मानने के लिए जो है वो कंपेल किया गया। दैट्स व्हाई वी कैन से दैट दिस ट्रीटी वॉज हार्श एंड ह्यूमिलिएटिंग एंड वेरी यू कैन से इलॉजिकल कंडीशंस वर इम्पोज्ड, यानी कि देयर एरियाज वर टेकन बैक एंड कंपनसेशन वॉज इम्पोज्ड ऑन दैम एंड दिस ट्रीटी वॉज साइंड इन द मंथ ऑफ नवम्बर। एंड वेन दिस वाइमर रिपब्लिक रिप्रेजेंटेटिव केम इन जर्मनी आफ्टर साइनिंग द ट्रीटी, दे वर रिगार्डेड एज नवम्बर क्रिमिनल्स। तो ये आप आगे बता सकते हो, इसी को ही आगे कॉन्टिन्यू करके नेक्स्ट पॉइंट बता सकते हो, वाई दे वर कॉल्ड नवम्बर क्रिमिनल्स। दे वर कॉल्ड नवम्बर क्रिमिनल्स बिकॉज दे हैड टू साइन ट्रिटी ऑफ वर्साय, द कंडीशंस ऑफ ट्रिटी वर वेरी हार्श एंड ह्यूमिलिएटिंग एंड पीपल ऑफ जर्मनी वर नॉट एबल टू अंडरस्टैंड द कंडीशन ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स, ठीक है। लोगों को नहीं समझ में आ रहा था कि वाइमर रिपब्लिक ने विनर कंट्रीज की हर इलॉजिकल डिमांड्स जो है वो मान ली, ठीक है, यानी कि उनके आगे झुक गए वो और अपनी कंट्री का नेम एंड फेम जो है वो पूरे वर्ल्ड में उन्होंने चुका दिया। तो इसीलिए उनको जब वो वापस आए दे वर नॉट वेलकम, दे वर क्रिटिसाइज, दे वर अपोज, ठीक है। और जर्मन के लोगों के लिए डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट की जो एक इमेज थी वो खत्म हो गई, यानी कि लोगों को लग रहा था कि उनकी अपनी ही गवर्नमेंट, उनके द्वारा चुने गए अपने ही रिप्रेजेंटेटिव्स ने विनर कंट्रीज के सामने अपने आप को सरेंडर कर दिया है, जिसे हम कहते हैं कि झुक गए और उन्होंने उनकी हर इलॉजिकल डिमांड्स को मान ली, ठीक है। तो मे बी उस टाइम पर में वाइमर रिपब्लिक के पास कोई अल्टरनेट नहीं था, तो दोनों अपनी जगह सही थे, रिप्रेजेंटेटिव अपनी जगह सही होंगे, लोग अपनी जगह सही होंगे, लेकिन लोगों ने वाइमर रिपब्लिक के इस डिसीजन को वेलकम नहीं किया। दैट्स वाई Weimar Republic was regarded as November criminal, because we are discussing about the problems. First problem क्या आई, Peace Treaty of Versailles problem आई, ठीक है, उसके बाद November criminals। फिर time period जैसे जैसे बढ़ता गया, because हमने time पढ़ना, time period पढ़ा हमने 1918 onwards, हम 1918 onwards पढ़ रहे हैं, ठीक है, Peace Treaty sign होने के बाद, उसके बाद जर्मनी compensation pay करता था winner countries को, installment में pay किया गया। जब एक कंट्री की आप खुद कंडीशन सोचो, एक ऐसी कंट्री जो वर्ल्ड वॉर में हारी हुई कंट्री थी, नंबर टू मोनार्की सिस्टम ब्रॉट डाउन हो गया, ठीक है, उसके बाद नया डेमोक्रेटिक सिस्टम बना, उसमें पॉलिटिकल पार्टीज भी अलग अलग थी, कोई एक मेजोरिटी पार्टी नहीं थी, अलग अलग पार्टीज थी, और इन पार्टीज के बीच में आपस में डिस्कशन डिबेट होता रहता था, क्योंकि ये आपने पढ़ा ही होगा कि कोलिजन गवर्नमेंट जब बनती है तो स्टेबिलिटी कम होती है, ठीक है, इनस्टेबिलिटी के चांसेस ज्यादा होते हैं, ठीक है। उसके अलावा कंपनसेशन पे करना पड़ा, और कंट्री के जितने रिसोर्सेज थे वो ऑलरेडी विनर कंट्रीज के पास थे। कॉलोनीज की बात करें जो जर्मनी की, क्योंकि एक कंट्री को कॉलोनी से भी इनकम होती है, तो कॉलोनीज की बात करें तो कॉलोनीज भी विनर कंट्रीज के पास थे। तो अब कहीं ना कहीं हम ये कह सकते हैं कि जर्मनी में जो प्रॉब्लम आ रही थी गवर्नमेंट को फेस करनी पड़ी थी, दैट वॉज दे वर नॉट एबल टू पे द कंपनसेशन। फिर एक टाइम आया 1923, जिसको कहते हैं इकोनॉमिक क्राइसिस इन जर्मनी 1923। अब हमने ये टाइम पढ़ना है कि 1923 में वाइमर रिपब्लिक को क्या प्रॉब्लम्स आए, ठीक है। इसमें हमने पढ़ना है कि दैट ड्यू टू इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स, ठीक है, जर्मनी रिफ्यूज टू पे लोन एंड कंपनसेशन। जर्मनी ने लोन या जो भी कंपनसेशन उनके ऊपर था, जो इंस्टॉलमेंट उनको पे करनी पड़ती थी, दे रिफ्यूज, सरेंडर कर दिया, हैंड्स अप कर दिए कि नाउ दे आर नॉट एबल टू पे द कंपनसेशन। जो 6 बिलियन कंपनसेशन था, कुछ तो पे कर दिया था, लेकिन रेस्ट ऑफ द कंपनसेशन दे कांट।
अब अगर उन्होंने इसका मतलब क्या है, उन्होंने प्रोटोकॉल ट्रीटी ऑफ वर्सायल की जो टर्म्स हैं उन टर्म्स को तोड़ दिया, तो टर्म्स को तोड़ दिया, इसलिए फिर विनर कंट्रीज ने क्या किया, उन्होंने एक इम्पॉर्टेंट एरिया, यानी कि फ्रांस ने क्या किया, जर्मनी का एक इम्पॉर्टेंट एरिया था रूहर, दैट वॉज कंट्रोल्ड, टेकन अवे, पहले राइनलैंड लिया फिर रूहर ले लिया, ये भी इम्पोर्टेंट कोल एरिया था, दैट वॉज कोल एरिया, कोल माइंस थी यहाँ पे भी, क्लियर। देन आफ्टर दैट जब फ्रांस ने रूहर कोल एरिया जो है उसको कैप्चर कर लिया, और इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में जर्मनी के पास करेंसी जो है मनी नहीं थी, तो जर्मनी की गवर्नमेंट यानी कि वाइमर रिपब्लिक ने क्या गलती की, दे स्टार्टेड प्रिंटिंग न्यू करेंसी, दे स्टार्टेड प्रिंटिंग न्यू नोट्स, और जब कई बार क्या होता है कि गवर्नमेंट बिना सोचे समझे करेंसी को प्रिंट करती रहती है, तो सर्कुलेशन में कई बार क्या हो जाता है, उस सर्कुलेशन का एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है, जिससे धीरे धीरे उसकी वैल्यू डाउन हो मार्क, ठीक है। यहाँ पे हमने पढ़ना है जर्मनी की जो करेंसी थी वो क्या थी, मार्क, इसकी वैल्यू डाउन हो गई। वैल्यू डाउन का मतलब क्या होता है, इंटरनेशनल मार्केट में इसकी करेंसी की जो वैल्यू है, ठीक है, जर्मन मार्क वैल्यू फेल डाउन। फेल डाउन का मतलब क्या है कि जब इसको कन्वर्ट करते हैं डॉलर से, ठीक है, या पाउंड से कन्वर्ट करते हैं, तो ज्यादा मार्क देने पड़ेंगे और डॉलर हमें कम मिलेंगे करेंसी को जब चेंज करते हैं, ठीक है। तो उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में इनकी करेंसी की वैल्यू भी डाउन हो गई, कंपनसेशन पे करने से मना कर दिया, इंपॉर्टेंट एरियाज ले लिए गए इनके, और कंट्री की इकोनॉमिक कंडीशन क्या हो गई कि जब कंट्री में क्या होता है फूड शॉर्टेज का मतलब, क्योंकि इस पर्टिकुलर टाइम पे जर्मनी वॉज नॉट एबल टू कंट्रोल द शॉर्टेज ऑफ फूड, एग्रीकल्चर सेक्टर इंडस्ट्रियल सेक्टर प्रॉपर डेवलप नहीं था, फूड शॉर्टेज हुई, प्राइजेस ऑफ गुड्स इंक्रीज। जब आपको पता ही है कि जब फूड ग्रेन्स की शॉर्टेज होगी तो ऑटोमेटिकली प्राइजेस बढ़ेंगे, प्राइजेस बढ़ेंगे तो ये कंडीशन इकोनॉमिक कंडीशन ही होती है, इसको क्या बोलते हैं, इन्फ्लेशन। और जब ये प्राइजेस और बढ़ते जाएंगे, ठीक है, नॉर्मल प्राइजेस, जैसे मैंने आपको बताया कि पेट्रोल के प्राइस बढ़ते हैं, ठीक है, एक मंथ के बाद फिर बढ़ा, सेकेंड मंथ के बाद फिर बढ़ा, बढ़ते ही जाएंगे, तो ये इन्फ्लेशन जो है इसको क्या बोलते हैं, हाइपर इन्फ्लेशन। जब कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है प्राइजेस, हाइपर इन्फ्लेशन, ये सारा इकोनॉमिक क्राइसिस में आप बताओगे कि ड्यू टू दिस जर्मन मार्क वैल्यू फेल डाउन, ठीक है, एंड ऑलरेडी शॉर्टेज ऑफ फूड वाज इन द कंट्री, फूड ग्रेन्स एंड राइजेस इन द प्राइसेस, प्राइस जो है उनके बढ़े, और दिस सिचुएशन लेड टू इन्फ्लेशन एंड देन लेड टू हाइपर इन्फ्लेशन। पहले प्राइजेस बढ़े, फिर और बढ़े, तेजी से बढ़े, फिर इतनी सडन प्राइजेस बढ़े, इस कंडीशन को क्या बोलते हैं, हाइपर इन्फ्लेशन, ठीक है। और इस कंडीशन में जर्मनी ने फिर बिल्कुल सरेंडर कर दिया, उनके पास अपनी ही कंट्री में लोगों को सैलरीज देने के लिए मनी नहीं थी, फैक्ट्रीज बंद हो गई, अनएम्प्लॉयमेंट, हर तरफ अनएम्प्लॉयमेंट थी, लोगों का रैंक यानी कि जो डॉक्टर्स थे, टीचर्स, लॉयर्स, ठीक है, दे वॉन्टेड टू डू वर्क, वो काम करना चाहते थे बट दे वर नॉट गेटिंग, उनको काम नहीं मिल रहा था। और दूसरी तरफ मार्केट में जिसे हम कहते हैं कि एक ब्रेड को लेने पे के लिए भी लोगों को कितने कितने मार्क्स देने पड़ते, मार्क मतलब करेंसी, करेंसी का रेट जो है वो इतना कम हो गया, कन्वर्टिबिलिटी, कन्वर्टिबिलिटी का मतलब क्या होता है, जब इसको कन्वर्ट करते तो लोगों को कितने ही मार्क्स देने पड़ेंगे, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि कंट्री की गवर्नमेंट फाइनेंशियल क्राइसिस, ऐसी कंडीशन क्या होती है, इकोनॉमिक क्राइसिस, फाइनेंशियल क्राइसिस, तो ये सारा हमने फाइनेंशियल क्राइसिस बताना है। और सम पीपल दे लेड टू क्रिमिनल एक्टिविटीज, जो लोगों को एम्प्लॉयमेंट नहीं मिल रही थी और लोगों का रैंक डाउन हो गया, और इस तरह से हम ये कह सकते हैं कि जर्मनी में 1923 में ये सारा फेलियर ड्यू टू फेलियर ऑफ वाइमर रिपब्लिक, बिकॉज वाइमर रिपब्लिक वॉज नॉट एबल टू कंट्रोल द इकोनॉमिक कंडीशन एंड फाइनल कंडीशन, फाइनेंशियल कंडीशन ऑफ द कंट्री, सो दैट्स वाई दिस काइंड ऑफ प्रॉब्लम फेस्ड बाय वाइमर रिपब्लिक, दैट एग्रीकल्चर सेक्टर, इंडस्ट्रियल सेक्टर, पॉवर्टी, अनएम्प्लॉयमेंट, राइज इन प्राइसेस, इन्फ्लेशन, ठीक है। तो ये सारे फैक्टर्स आपने इकोनॉमिक क्राइसिस में बताने, क्लियर। इसके बाद नेक्स्ट है डिप्रेशन, एक ऐसी कंडीशन जिसमें लॉस, इकोनॉमिक क्राइसिस तो था ही, मतलब ये तो उनको फेस करना पड़ रहा था, नेक्स्ट कंडीशन जो है दैट इज डिप्रेशन। ये इकोनॉमिक कंडीशन होती है बिजनेस या कंट्रीज को जब फेस करनी पड़ती है,
वर्ल्ड वाइड, ये सिर्फ जर्मनी में ही नहीं बल्कि ये जो डिप्रेशन था, और ईयर कौन सा था, 1929। जैसे हम कहते हैं ना कि कोविड, कोविड 20 ईयर जो है इसमें ड्यू टू दिस कॉम्युनिकेबल डिजीज मैनी पीपल दे सफर्ड अ लॉस्ट, लॉस हर चीज में हुआ, हेल्थ में भी लॉस हुआ, फैमिलीज में भी लॉस हुआ, बिजनेस में भी लॉस हुआ, बहुत से लोगों को लॉस हुआ। तो मतलब ये कंबाइन जो दोनों ईयर्स है ना, तो मे बी कुछ लोगों के लिए वर्स्ट ईयर माने गए, ठीक है। या ईयर देखो सेम, और इसी तरह से 1929 का जो ईयर था पूरा वर्ल्ड वाइड, वर्ल्ड वाइड का मतलब क्या होता है, पूरे वर्ल्ड में डिप्रेशन फेस करना पड़ा। लेकिन इसको हमने टू पार्ट्स में पढ़ना है, इसका इम्पैक्ट स्टार्ट हुआ यूएसए, उसके बाद फिर हमने पढ़ना है जर्मनी। डिप्रेशन स्टार्ट हुआ यूएसए से और इम्पैक्ट पड़ा जर्मनी पे और प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी वाइमर रिपब्लिक को, इसलिए हम इस टॉपिक में पढ़ रहे हैं। अगेन डिप्रेशन, इसमें एक पॉइंट क्या है, ग्रेट डिप्रेशन, इसको हम ग्रेट डिप्रेशन कहा जाता है। डिप्रेशन का मतलब क्या होता है, एक ऐसी कंडीशन जिसमें लॉस फेस करना पड़ता है, ठीक है, हर सेक्टर में लॉस होता है। और ये स्टार्ट हुआ यूएसए से और इसका इम्पैक्ट पड़ा जर्मनी के ऊपर। क्यों क्यों इसका इम्पैक्ट जर्मनी के ऊपर पड़ा, क्योंकि इकोनॉमिक क्राइसिस, यानी कि 1923 में जब कंट्री को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी, तो पूरे वर्ल्ड में कोई भी जर्मनी को लोन देने के लिए रेडी नहीं था। तो ऐसे में जर्मनी ने यूएसए से हेल्प मांगी और यूएसए ने डॉब्स प्लान के अंडर जर्मनी को शॉर्ट टर्म लोन दिए एट हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट। अब आप कहोगे कि ये तो विनर कंट्री थी। यस, नो डाउट यूएसए वॉज विनर कंट्री, लेकिन यूएसए वॉज गेनिंग प्रॉफिट बाय गिविंग लोन टू ऑल द कंट्रीज। तो यूएसए उस टाइम पीरियड में, क्योंकि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में यूएसए की एंट्री लेट हुई थी, यूएसए की एंट्री स्टार्टिंग में सिर्फ कौन थे, ब्रिटेन, फ्रांस, रशिया, यूएसए की एंट्री बहुत लेट हुई थी। जिस टाइम पीरियड में पूरा वर्ल्ड वॉर में बिजी था, उस टाइम पीरियड में यूएसए जो था वो अकेली ऐसी कंट्री था जो वॉर में इन्वॉल्व नहीं था। और मे बी ये कुछ रीजंस हैं कि यूएसए सबसे रिचेस्ट कंट्री, वर्ल्ड वॉर के बाद सबसे रिचेस्ट कंट्री जो है वो माना गया। और जितनी भी कंट्रीज को लोन चाहिए होता था वो यूएसए से लेती थी और यूएसए हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट पे बाकी कंट्रीज को लोन प्रोवाइड करता था, ठीक है। अब प्रॉब्लम यही थी, ये भी एक इकोनॉमिक प्रॉब्लम, ठीक है। अब ये देखो, मैंने पहले आपको बताया कि जब गवर्नमेंट बिना सोचे समझे करेंसी को प्रिंट करती है वो भी इकोनॉमिक प्रॉब्लम होती है। देखा जाए, हम कहते हैं कि हाँ जी बहुत से कंट्रीज पुअर हैं, क्या वो नए नोट छापकर अपनी कंट्री में सर्कुलेशन नहीं कर सकती? अगर ऐसा करेंगी तब भी इकोनॉमिक कंडीशन वर्स्ट हो जाती है। तो कंट्री में बहुत से ऐसी चीजें हैं जो बहुत सोच समझ कर डिसीजन लेने पड़ते हैं, यानी कि नए नोट्स को प्रिंट करने का जो डिसीजन है ये भी बहुत सोच समझ कर लेना पड़ता है। सेकेंड थिंग, अलग अलग कंट्रीज को लोन देने का डिसीजन भी बहुत सोच समझ कर लेना पड़ता है। सपोज इसके लिए जस्ट मैं आपको एग्जाम्पल बताती हूँ, अगर एक फैमिली है, ठीक है, वो बहुत रिचेस्ट फैमिली है और वो फैमिली क्या कर रही है, आसपास के जितने भी लोगों को जो है वो लोन चाहिए तो वो लोन प्रोवाइड कर रही है हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट। बट वो ये नहीं देख रहे हैं कि एक ऐसी कंडीशन आएगी, क्या वो लोन वापस कर पाएंगे। अब आपने कई बार देखा होगा कि कई बार कई बैंक कोलैप्स हो जाते हैं, ठीक है, बैंक्स क्या करते हैं, लोन प्रोवाइड करते हैं, लेकिन जब लोग लोन नहीं दे पाते हैं तो बैंक्स क्या करते हैं, उनकी प्रॉपर्टी को सीज कर लेते हैं, ठीक है। तो कई बार तो है बैंक्स को लॉस भी होता है। यूएसओ को भी ऐसा ही लॉस फेस करना पड़ा, क्योंकि कई बार क्या होता है, इकोनॉमिक कंडीशंस का एक्सपीरियंस जो है, यानी कि जब कंट्री को रियल में वो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस फेस करना पड़ता ना, तभी कंट्री को समझ में आता है। तो यूएसए की गवर्नमेंट को इस टाइम पीरियड में लग रहा था कि दे आर द रिचेस्ट कंट्रीज एंड दे कैन गिव लोन्स, और वो बिना सोचे समझे वो लोन देते जा रहे, ठीक है। इवन इसका मतलब क्या है, यूएसए के बैंक्स, यानी कि यूएस कंट्री के जो बैंक्स थे वो भी बिना सोचे समझे लोन दे रहे थे। अब हमने पढ़ना है सबसे पहले यूएसए की प्रॉब्लम क्या थी। अब जिस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में इकोनॉमिक क्राइसिस के बाद, यानी कि 1929 का ईयर एक ऐसा ईयर था जिस ईयर में यूएसए में शेयर मार्केट कोलैप्स हो गई। शेयर मार्केट कोलैप्स होना मतलब, जैसे हम कहते हैं हमारी कंट्री का स्टॉक एक्सचेंज बॉम्बे में है, ऐसे ही यूएसए का स्टॉक एक्सचेंज कहाँ पे है, वॉल स्ट्रीट एक्सचेंज, उसको बोलते हैं वॉल स्ट्रीट एक्सचेंज। ये तो इकोनॉमिक कंडीशंस होती है। इकोनॉमिक कंडीशन का मतलब कई बार शेयर मार्केट जो होती है वो डाउन हो जाती है। और 1929 में क्या हुआ, शेयर मार्केट कोलैप्स हो गई।
शेयर मार्केट कोलैप्स हो जाती है, जब शेयर मार्केट कोलैप्स हो जाती है तो उसका सबसे बड़ा इम्पैक्ट क्या पड़ता है कि लोग क्या करते हैं, बैंक्स में जो उनकी मनी होती है ना उसको विड्रॉ करवाना शुरू कर देते हैं। ठीक है, शेयर मार्केट कोलैप्स हो गई तो उसमें अब इकोनॉमिक कंडीशन में क्या होता है कि लोगों को मनी चाहिए, तो लोगों ने क्या किया, धीरे धीरे जितने भी यूएस बैंक यानी कि यूएसए के लोगों ने यूएस बैंक से अपनी मनी को विड्रॉ करवाना शुरू कर ली। अब बैंक्स के पास जब मनी नहीं होगी तो बैंक्स को तो मनी चाहिए, तो ऐसे में यूएस गवर्नमेंट ने जितनी भी कंट्रीज, जिन कंट्रीज को इन्होंने लोन दिया था उन कंट्रीज को डेडलाइन दी। डेडलाइन का मतलब क्या होता है कि इस पर्टिकुलर डेट तक उनको लोन्स वापस किए जाए। ठीक है, इसीलिए हम कहते हैं कि जब यूएसए ने जर्मनी को लोन्स दिए 1923 में, उसके बाद ईयर आया 1929, तो जितने भी जर्मनी को लोन्स दिए गए थे यूएसए ने एक डेडलाइन दे दी और इस डेट तक जर्मनी को सारे लोन्स वापस करने पड़े। तो ये इम्पैक्ट है यूएसए का जर्मनी के ऊपर। क्यों कनेक्टेड है? बिकॉज यूएसए गेव लोन टू द जर्मनी एट डॉब्स प्लान। ठीक है, अब हमने पढ़ना है कि जर्मनी के ऊपर डिप्रेशन का क्या इम्पैक्ट पड़ा। ठीक है, यूएसए के ऊपर तो पड़ा ही, क्योंकि यूएसए की अपनी वॉल स्ट्रीट शेयर मार्केट जो है वो क्रैश हो गई, जिसके कारण लोगों ने बैंक से पैसा लेना शुरू कर दिया। बैंक के पास पैसा नहीं था तो बैंक ने क्या किया, यूएस गवर्नमेंट से इस चीज के लिए कन्विंस किया कि जितनी भी कंट्रीज को उन्होंने लोन दिया हुआ है उन कंट्रीज को डेडलाइन दे दी जाए कि वो कंट्रीज यूएस गवर्नमेंट को मनी वापस करें, ताकि बैंक्स के पास सर्कुलेशन ऑफ मनी हो। ठीक है, तो ये कंडीशन थी डिप्रेशन की, जिसका इम्पैक्ट जर्मनी के ऊपर क्या पड़ा कि 1929 के बाद जर्मनी जो है ऑलरेडी एक ऐसी कंट्री थी, लूजर कंट्री थी, कंपनसेशन पे करना पड़ रहा था, ऊपर से लोन्स की इंस्टॉलमेंट थी। और फिर 1929 के बाद एक ऐसी कंडीशन आई 1932, जिसमें हर सेक्टर, चाहे वो फैक्ट्रीज थी या जो भी एग्रीकल्चर सेक्टर था, ठीक है, लॉस इन ऑल द सेक्टर्स, लॉस इन ऑल द सेक्टर्स 1932 तक कंट्री में अनएम्प्लॉयमेंट, पॉवर्टी जो थी वो पूरी जिसे हम कहते हैं हाइट पे थी। और ये वो टाइम था जिस टाइम पीरियड में लोगों का डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट से पूरी तरह से फेथ खत्म हो गया था। उनको लग रहा था कि डेमोक्रेटिक जो गवर्नमेंट है दे आर नॉट एबल टू कंट्रोल द कंट्री, कि गवर्नमेंट जो है वो कंट्री को कंट्रोल नहीं कर पा रही। ठीक है, तो इसके बाद नेक्स्ट, हाँ जी, इसके बाद नेक्स्ट जो है दैट इज, ये था डिप्रेशन 1932 तक। ठीक है, इसके बाद ये सारी प्रॉब्लम्स गवर्नमेंट को फेस करनी पड़ी। एक तरफ इंटरनेशनल सपोर्ट खत्म हो गया, दूसरी तरफ कंट्री के अपने ही लोग जो हैं वो गवर्नमेंट को अपोज कर रहे थे, लेकिन गवर्नमेंट के पास कोई और ऑप्शन ही नहीं था। अब हम लास्ट पढ़ेंगे डिफेक्ट्स ऑफ वाइमर रिपब्लिक, यानी कि वाइमर रिपब्लिक में अपने भी बहुत से डिफेक्ट्स थे। कॉन्स्टिट्यूशन जब बना था, जिस टाइम पर में नई गवर्नमेंट बनी थी, इनके बीच में अपने ही बहुत डिफेक्ट्स, डिफेक्ट्स का मतलब क्या होता है, प्रॉब्लम्स, डिफेक्ट्स ऑफ वाइमर रिपब्लिक। हाँ जी, मेन डिफेक्ट्स क्या थे, एक तो था आर्टिकल 48, आर्टिकल 48, और सेकेंड क्या था, प्रोपोर्शनल कोलिजन गवर्नमेंट, या प्रोपोर्शनल हम ये कह सकते हैं कोलिजन गवर्नमेंट। अब आर्टिकल 48 क्या, अकॉर्डिंग टू दिस आर्टिकल प्रेसिडेंट कैन इम्पोज एमरजेंसी, यानी कि इस आर्टिकल 48 को जर्मनी के प्रेसिडेंट ने मैक्सिमम टाइम्स इंप्लीमेंट किया, और जब भी कंट्री में इमरजेंसी लगती थी आर्टिकल 48 लगा दिया जाता था और लोगों के सिविल राइट्स सस्पेंड कर दिए जाते थे। सिविल राइट्स वर सस्पेंडेड, ठीक है, इमरजेंसी वाज इम्पोज मेनी टाइम्स, यानी कि 1918 से लेकर 1932 तक प्रेसिडेंट जो थे, जितने भी प्रेसिडेंट आए जर्मनी के, दे इम्पोज दिस आर्टिकल सो मेनी टाइम्स, एंड एमरजेंसी वॉज इम्पोज एंड सिविल राइट्स, फंडामेंटल राइट्स जो होते हैं उनको सस्पेंड कर दिया जाता था। ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के होते हुए कंट्री में जो है वो सिविल राइट्स सस्पेंड कर दिए जाएंगे, बार बार सिटीजन्स के राइट्स सस्पेंड कर दिए जाएंगे, तो ऑटोमेटिकली जो सिटीजन्स हैं उनका गवर्नमेंट से फेथ खत्म हो जाएगा। ठीक है, सेकेंड क्या था, सेकेंड
कोलिजन गवर्नमेंट, कोलिजन गवर्नमेंट मैंने आपको बताया जिस टाइम पर पार्टीज यानी कि गवर्नमेंट बनी थी, एट दैट टाइम नो मेजोरिटी पार्टी वॉज देयर, कोई एक सिंगल पार्टी मेजोरिटी पार्टी में नहीं थी. तो ऐसे में क्या होता था, कोलिजन गवर्नमेंट बनती थी, जितनी बार भी कोलिजन गवर्नमेंट बनती थी अनस्टेबल, एक तो अनस्टेबल होती थी. जब कोलिजन गवर्नमेंट होगी तो आपस में जो डेप्यूटीज, डेप्यूटीज का मतलब जो मिनिस्टर्स होते थे, उनके बीच में डिबेट डिस्कशन होता रहता था, प्रॉब्लम हमेशा होती रहती थी, कोई यूनानिमस डिसीजन नहीं लिया. यूनानिमस डिसीजन का मतलब क्या होता है, एक परमानेंट यानी कि जिसमें सारे लोग इकट्ठे मिलकर वोटिंग करें, ठीक है, वो डिसीजन नहीं लिए जाते थे. और पार्लियामेंट वॉज चेंज मैनी टाइम्स, यानी कि जैसे हम कहते हैं ना एमपीज हैं हमारी कंट्री में, लोकसभा के मेंबर, राज्यसभा के मेंबर, ऐसे ही उनके जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे, राइक्सटैग, चेंज मैनी टाइम्स, पार्लियामेंट चेंज मैनी टाइम्स, पार्लियामेंट एंड कैबिनेट, जो उनकी कैबिनेट जैसे हमारी कंट्री के कैबिनेट्स हैं, कैबिनेट्स चेंज मैनी टाइम्स. तो लोग पीपल कीप ऑन चेंजिंग, और यही रीजन था शायद कि कंट्री की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने वाला कोई पर्सन नहीं. पार्टीज कीप ऑन चेंजिंग, पर्सन कीप ऑन चेंजिंग, हेड कीप ऑन चेंजिंग, और लगातार जो चेंजेस आते रहेंगे, तो ऐसे में एक तो ऐसी कंट्री जो प्रॉपरली डेवलप नहीं हो पा रही थी, ऊपर से इंटरनेशनल प्रेशर था, तो इस कंडीशन में लोग जो थे वो इस डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट से तंग आ चुके, एंड दे वॉन्टेड चेंज. तो ये चेंज उनको कौन, किसने दिया, किसने उनको जो है वो कन्विंस किया, बेटर फ्यूचर, हिटलर विद हिज पार्टी, नाजी पार्टी. एंड यू नो आफ्टर 1932 पीपल दे वर यू कैन से फैसिनेटेड बाय द स्पीचेस ऑफ द हिटलर, एंड देन नाजी पार्टी केम इनटू पावर और हाईएस्ट पार्टी जो है वो बनी, एंड लोगों का डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट से जो लॉस्ट हो गया फेथ, और उसी का रीजन बना कि लोगों ने हिटलर को चांस दिया, नाजी पार्टी को चांस दिया. लेकिन उनको ये नहीं पता था कि जिसको वो चांस दे रहे हैं वो इससे भी वर्स्ट होगा, ठीक है. तो दैट वॉज ऑल अबाउट दिस चैप्टर. एनी डाउट्स, एनी प्रॉब्लम्स, यू कैन आस्क, हरी अप, रेज योर हैंड्स. नो.